चाहे आप फोटोग्राफर हो, सिनेमेटोग्राफर, ड्रोन पायलट या फिर साउंड गाय, आपकी लाइफ में एक क्वेश्चन ज़रूर आया होगा कि भाई कौन सा कार्ड ले, कितने सारी ऑप्शंस है, कितनी सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई है, कुछ समझ नहीं आ रहा। तो चलिए आज हम सीखते हैं इसको 3 इजी स्टेप में। वेलकम बैक फ्रेंड्स टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है स्मित मनवर और आज पूरे का पूरा मेमोरी कार्ड को समझते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं साइज़ के बारे में। 3 तरीके के कार्ड आते हैं। एक है स्टैंडर्ड एसडी कार्ड, जो ये है, इस तरीके का आता है। ये मेनली फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी के लिए यूज़ होता है। सेकंड ये है माइक्रो एसडी कार्ड, ये साउंड रिकॉर्डिंग और ड्रोन में यूज़ होता है और फ़ोन में भी आपने देखा होगा पहले यूज़ होता था। एंड थर्ड आता है मिनी एसडी कार्ड, जो अभी अवेलेबल नहीं है, बहुत साल से बंद हो चुका है। आपको वर्क एप्लीकेशन के हिसाब से कार्ड सिलेक्ट करना रहेगा। माइक्रो एसडी कार्ड चाहिए या फिर स्टैंडर्ड एसडी कार्ड चाहिए। उसके अलावा साइज़ के अलावा इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। अब बात करते हैं साइज़ कैपेसिटी के बारे में। टेक्निकली 128 TB तक का कार्ड आता है, लेकिन मार्केट में 1 TB तक का ही अवेलेबल है। यूजली आप जब कार्ड लेने जाओगे तो कार्ड के ऊपर लिखा ही हुआ होगा 64 GB है, 128 GB है या फिर 256 GB है। उसके अलावा इसके लिए सिंबल भी आता है SD करके। अगर SD लिखा हुआ है तो वो 2 GB तक का कार्ड होगा। SDHC लिखा हुआ है तो वो 2 से लेकर 32 GB तक का कार्ड होगा। और SDXC लिखा हुआ है तो वो 32 GB से लेकर 2 TB तक का कार्ड होगा। और अगर SDUC लिखा हुआ है तो वो 2 TB से लेकर 128 TB तक का होगा। लेकिन SDUC कार्ड अभी नहीं मिलते मार्केट में, और हायर कैपेसिटी में अराउंड 1 TB तक के ही कार्ड मिलते हैं। अब बात करते हैं स्पीड के बारे में। स्पीड का थोड़ा कंफ्यूजिंग है, क्योंकि ये कार्ड में यहाँ पे आप देखोगे तो स्पीड लिखी हुई होगी, लेकिन ये स्पीड राइटिंग स्पीड नहीं, ये रीड स्पीड है 200 Mbps की। जबकि आप सोनी का कार्ड लोगे तो उसमें आपको दोनों स्पीड लिखी हुई दिखेगी, रीड स्पीड भी होगी और राइट स्पीड भी होगी। ये थोड़ा ज़्यादा बेटर है कि आपको पता है कि ये रीड स्पीड और राइट स्पीड क्या है दोनों की। रीड और राइट स्पीड के अलावा भी 3 अलग तरीके के सिंबल रहते हैं जो स्पीड डिटरमिन करते हैं। एक होता है C करके, एक U और एक V। C के अंदर न्यूमेरिकल होते हैं 6 या 10, जो स्पीड दिखाते हैं 6 Mbps या 10 Mbps की। दूसरा सिंबल रहता है U करके, जिसमें रहता है 1, 2 और 3। 1 मतलब एटलीस्ट 10 Mbps की स्पीड मिलेगी, 2 मतलब एटलीस्ट 20 Mbps और 3 मतलब एटलीस्ट 30 Mbps की स्पीड मिलेगी। उसके अलावा रहता है V30, V60 और V90। 3 अलग अलग तरीके के सिंबल आते हैं। V30 मतलब वीडियो के लिए एटलीस्ट 30 Mbps की स्पीड, V60 मतलब वीडियो के लिए एटलीस्ट 60 Mbps की स्पीड, और V90 मतलब वीडियो के लिए एटलीस्ट 90 Mbps की स्पीड। बेसिकली आपको कार्ड खरीदने से पहले ये 3 तरीके के सिंबल देखने चाहिए जो स्पीड डिटरमाइन करते हैं, U, C और V। उसके अलावा कार्ड में आपको शायद न्यूमेरिकल नंबर भी दिख रहा होगा, जो UHS 1, 2 और 3 में से कोई एक होगा। UHS 1 मतलब अल्ट्रा हाई स्पीड 1, जो होती है अराउंड 104 Mbps। ये होती है रीड स्पीड। UHS 2 मतलब 312 Mbps की रीड स्पीड। UHS 3 मतलब 624 Mbps की रीड स्पीड। लेकिन अगर आपके कार्ड में न्यूमेरिकल नंबर नहीं है और EX लिखा हुआ है, मतलब कि वो एक्सप्रेस कार्ड है, उसकी स्पीड रहती है वो पिंग 985 Mbps, क्लोज टू 1 Gbps। SD कार्ड चूज़ करने से पहले आप अपने कैमरा की स्पीड देखो, आपके वर्क यूसेज क्या है वो देखो, और बस इंटरफेस क्या रहता है वो देख लो। मैं यूजली फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी पर्पज़ के लिए 128 GB का कार्ड यूज़ करता हूँ, SDXC V60, जो अराउंड 4K रिकॉर्डिंग के लिए काफ़ी है और फोटोग्राफी में भी इनफ हो जाता है। लेकिन ड्रोन शूट के लिए मैं माइक्रो SD कार्ड यूज़ करता हूँ, अराउंड 64 GB का SDXC। इसमें भी स्पीड मुझे चाहिए होती है उसकी वजह से। लेकिन जब साउंड रिकॉर्डिंग की बात आती है तो उसमें SDHC कार्ड होता है, अराउंड 32 GB तक का यूज़। उससे ज़्यादा का कार्ड बहुत सारे साउंड रिकॉर्डिंग में सपोर्ट नहीं करता। तो आप देख लीजिए कि आपके इक्विपमेंट में कौन सा कार्ड सपोर्ट करता है और उसके हिसाब से चूज़ कीजिए।